हेलो दोस्तों, मैं रुपेश साहू एक्सीलेंस एकेडमी में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के जो हमारे क्वेश्चन है वो है जनरल केमिस्ट्री के। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और यदि दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया कर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए इसी तरह के क्वेश्चन लाते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है आज का हमारा कि जीवन शक्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायनज्ञ ने किया था। मतलब कौन से केमिस्ट ने जो है वो जीवन शक्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो दोस्तों ऑप्शन हमारे पास है वर्जिलियस, योहर, कोल्वे, वर्थेलॉट। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा वर्जिलियस। मतलब ऑप्शन नंबर इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक था। मतलब हमें ये बताना है कि प्रयोगशाला में सबसे पहले कौन से कार्बनिक यौगिक को बनाया गया। तो ऑप्शन है लैक्टिक एसिड, ग्लूकोज, यूरिया, यूरिक एसिड। तो दोस्तों इसका आंसर यदि आपको पता तो आप कमेंट के थ्रू हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है यूरिया। जो है सबसे पहले यूरिया जो है प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया था। ये पहला कार्बनिक यौगिक है। ये क्वेश्चन जो है मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है और अभी भी पूछा जा सकता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कार्बनिक यौगिकों में कार्बन परमाणु की चारों संयोजकता एवं समचतुष्फलक के चारों किनारों की ओर दिष्ट होती है तथा कार्बन केंद्र में होता है। यह विचार सबसे पहले किसने दिया था। तो ऑप्शन है सर जे थॉमसन, अल्बर्ट आइंस्टीन, माइकल फैराडे, लीवेल और वॉनटॉप। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, लीवेल और वॉनटॉप। लीवेल और जो वॉनटॉप था इन्होंने बताया था कि जो कार्बन परमाणु की जो चारों संयोजकता है समचतुष्फलक के समान होती है और इसमें चारों मतलब जो सम चतुष्फलक के कोनों पर क्या होता है, हाइड्रोजन परमाणु जो रहते हैं वो कनेक्ट होते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, प्रकृति में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है। तो दोस्तों प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो कार्बनिक यौगिक है हमारे पास ऑप्शन है ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज या सेलुलोज। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सेलुलोज। सेलुलोज एक ऐसा कार्बनिक पदार्थ है जो कि प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है। मतलब सभी कार्बनिक यौगिकों में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया ही जाता है। तो ऑप्शन है कार्बन, कैल्शियम, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा कार्बन। कार्बन कार्बनिक यौगिकों मतलब जितने भी कार्बनिक यौगिक है उनमें सभी में पाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कपूर को किस विधि से शुद्ध किया जाता है। तो ऑप्शन है ऊर्ध्वपातन, आशवन, वर्णलेखन, निर्वात आशवन। तो दोस्तों जो कपूर है एक ऊर्ध्वपातज पदार्थ है। मतलब ऐसा पदार्थ है जिसको जलाने पर सीधे मतलब बिना द्रव में बदले सीधे गैसीय अवस्था में चला जाता है। तो ये जो प्रोसेस होती है वो ऊर्ध्वपातन कहलाती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऊर्ध्वपातन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि एनिलीन की शुद्धिकरण के लिए कौन सी विधि उपयोग की जाती है। तो एनिलीन एक कार्बनिक यौगिक है जिसकी शुद्धिकरण के लिए कौन सी विधि उपयोग की जाती है। तो ऑप्शन हमारे पास है भाप स्त्रवण, आंशिक स्त्रवण, निर्वात स्त्रवण, ऊर्ध्वपातन। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा भाप स्त्रवण। तो जो भाप स्त्रवण विधि है वो एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए उपयोग की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कार्बनिक मतलब कार्बनिक यौगिक CH3OH का IUPAC पद्धति में नाम है। तो दोस्तों IUPAC नॉमेनक्लेचर आपको आना चाहिए। लगभग हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक तो पूछा ही जाता ही है। तो इसका जो हमारे पास ऑप्शन है वो है मेथेनॉल, मेथेनल, मेथिल अल्कोहल, हाइड्रोक्सी मीथेन। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मेथेनॉल, क्योंकि इसमें जो है OH सिंगल बॉन्ड OH ग्रुप यहाँ पे जुड़ा हुआ है जो कि अल्कोहल होता है और इसमें एक कार्बन है, इसलिए हम एक कार्बन वाले को बोलते हैं मेथेन। तो ये हो जाएगा मेथेनॉल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इथिलीन का IUPAC नामकरण क्या होगा। हमको ये बताना है जो इथिलीन है उसका IUPAC नामकरण क्या है। तो दोस्तों जो इथिलीन है इसका IUPAC नामकरण हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पे इथीन, इथाइन, प्रोपीन और प्रोपाइन। तो दोस्तों इसका जो होगा इथीन होगा। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा इथीन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एसिटिलीन का आईयूपीएसी नामकरण होता है। तो दोस्तों ऑप्शन है इथीन, इथाइन, प्रोपाइन या ब्यूटाइन। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा इथाइन। तो ऑप्शन नंबर भी इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया से लाइक कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया से सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।